नमस्कार, वेलनेस मॉर्निंग। नाम संतोष गुप्ता, चेंबूर में रहता हूँ और मेरा 3.5 साल का लड़का है। उसको निमोनिया का प्रॉब्लम था। 3.5 साल का लड़का के पीछे मैं 3 लाख रुपए के ऊपर खर्च कर चुका था और उस बच्चे को इतना दवा खा के हैबिट हो चुका था कि हम सब अगर दवा खाते हैं तो पानी के साथ खाते हैं, लेकिन उसको इतना हैबिट हो चुका था कि वो गोली पानी के साथ नहीं चबा के खाया जाता था। और अक्टूबर से पीएमडी लेना शुरू किया और आज अक्टूबर से लेकर के अभी तक हमारे 2 बच्चे और हम 2 फैमिली हैं, कोई भी डॉक्टर के दरवाजे पर पैर नहीं रखे हैं। हमारे डॉक्टर बोलते हैं, एक बार मिले तो बोलते हैं कि क्या गुप्ता जी आप गांव चले गए थे क्या? हम बोले नहीं सर, हम ऐसा प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं जो एकदम स्वस्थ, हम लोग पूरा परिवार स्वस्थ हैं। धन्यवाद हमारे चेयरमैन के लिए जिन्होंने इंडिया में ये प्रोडक्ट को लाया। उनका एहसान जिंदगी भर हम नहीं भूलेंगे। थैंक यू, धन्यवाद।